हेलो गाइस, मैं आज रश रिलीफ पैक ओपन करने जा रहा हूँ। तो क्या खुलेगा मैं देखने जा रहा हूँ। तो मैं ये किया ओपन, अब देखते हैं क्या ओपन होता है। ओपनिंग, वो कंटिन्यू करते हैं और हमें करना है शेयर पैक। उसके बाद हम करेंगे रेस्टैक। तो ठीक है, तो हम बाद में लेंगे, तब तक लिए नहीं देखते हैं क्या करना है। वेट और चल रहा गेट लॉक खुलने वाला था। बस इतने मैं उसके बाद दूंगा उसके बाद ये आ सकता है 132 से इंटरेस्ट देगा और टुडे मुझे नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास इतना कोड नहीं है। तो मैं आपको उसके बाद वो लेकर गेमिंग करूँगा जो मेरा देख सकता है। इसलिए बाय बाय।